अभी हमने थोड़ी सी राइड की किश्ती की, तो आज जैसे ही मतलब बाज़ार के लिए आए थे तो हमारे इधर पानी है, तो थोड़ा सा एंजॉय कर लिया हम लोगों ने भी। चलो मैं आपको दिखाऊंगा अच्छे से कैसे की हम लोगों ने राइड, है ना। Here we go.